अनप्रेडिक्टेबल रेन स्पेल्स की वजह से बाइक राइड्स एक सेफ्टी हैजर्ड बन चुकी हैं। तो आज मैं आपको दो ऐसे प्रोडक्ट्स बताऊंगा जिससे आपके विजिबिलिटी इश्यूज बिल्कुल खत्म हो जाएंगे। दिस इज बजूका वाटर रिपेलेंट बाय सॉफ्ट 99। ये जापानीज प्रोडक्ट है और इसके रिजल्ट्स कमाल के हैं। जस्ट स्प्रे अ लेयर ऑन योर वाइजर और अब पानी आपके हेलमेट पे रुकने का कोई सीन नहीं है। दूसरे नंबर पे आता है ये एंटी फॉग स्प्रे। इसके रिजल्ट्स आपको इंडोर दिखाते हैं स्टूडियो में। हमने हॉट वाटर ले लिया है, उससे हम इसके वाइजर के ऊपर स्टीम जमा कर रहे हैं। अब प्रोडक्ट यूज करने के बाद रिजल्ट चेक करें। ये दोनों प्रोडक्ट्स मिलके बनते हैं बारिश में बाइक चलाने का बेहतरीन पैकेज। पार्कविल ऑटो स्टोर पे पहुंचे एंड गेट दीज रेनी बाइक राइड एसेंशियल्स।